हेलो फ्रेंड्स, दिस इज शुमेर एंड वेलकम टू माय डेली ब्लॉग। आज मैं आप लोगों को अपने फेवरेट टॉयज का रिव्यू दूंगा और बताऊंगा कब कैसे मैंने ये लिए। ये मैंने अपनी बर्थडे पे ली और ये मैंने अपनी बर्थडे पे ली और ये मैं क्लास 1 में जब फर्स्ट आया तो ये मैं आपको अपनी मर्सिडीज बेंज दिखा रहा हूँ 1950-60s मॉडल। ये मेरी फेवरेट कार है 1950s मॉडल मर्सिडीज बेंज का। एंड लास्ट वन इज माय मोस्ट फेवरेट कार डॉज। बाय, सी यू।